चिकन बनाया है शोरबे वाला, जो बहुत मज़ेदार बना है, बहुत सिंपल इस रेसिपी के साथ। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ कि हमने कैसे बनाया और इसको बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे शोरबे वाला चिकन, जो बहुत मज़ेदार लगता है। बनाना बहुत सिंपल है। इस बनाने के लिए हमने लिया 1 किलो चिकन, 1 टमाटर, 4 से 5 हरी मिर्चें और 1.5 चम्मच अदरक लहसुन जो मैंने चॉप किया, 3 मैंने प्याज काट लिए। तो सबसे पहले हमने पतीली अपनी चढ़ा लिए, चूल्हे पे आग जलाते, चूल्हा हमने जला लिए। अब हम इसमें शामिल करते हैं प्याज, साथ ही हम इसमें तकरीबन आधा कप घी डालेंगे। ऑयल नहीं यूज़ करेंगे, घी से ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। मैं तो ये जो लोई होती है इसी से डालेंगे तकरीबन आधा कप घी। आपको पता है खाना बना के इतना आइडिया हो जाता है, आप लोग देख लीजिएगा। इससे हम पहले अच्छा सा फ्राई करके देखिए प्याज हमारा अच्छा सा ब्राउन हो गया। अब हम इसमें डालेंगे अपना चॉप हुआ अदरक लहसुन। इसको हम 1.5 से 2 मिनट के लिए इस तरह फ्राई करके देखिए। अब हम इसमें अपना जो मैंने आपको टमाटर और हरी मिर्च पाई थी वो काट के डाल दी। हम थोड़ा सा करते हैं ब्राउन। साथ ही हम इसमें शामिल कर देंगे अपनी ½ टी स्पून हल्दी। इसको थोड़ा सा फ्राई करके बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाता है इसके साथ। और अगर आपको ये मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ इसको लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अब हम इसमें शामिल करेंगे 1 चम्मच पिसी सुरख मिर्च। मैं नमक मिर्च अपने हिसाब से डालूँगी, आपको तो कम या ज़्यादा लगे तो आप कर सकते हैं। और हाफ से थोड़ा ज़्यादा मैंने इसमें नमक डाला। तो थोड़ा सा भून के अब हम इसमें तकरीबन 1 गिलास पानी शामिल करते हैं ताकि ये इसका अच्छा सा मसाला ग्रेवी सी बन जाए। प्याज गल जाएगा तो मैं बाद में इसमें हम चिकन डालेंगे। अब अभी इसको ढाँप के रख देते हैं। हम करते हैं जी चेक। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो मसाला ग्रेवी वो प्याज तकरीबन हो गया, लेकिन थोड़ा सा इसको थोड़ा सा करते हैं ये। प्याज हमारा ऑलमोस्ट जल गया। ये बहुत सिंपल तरीका है, बहुत मज़ेदार लगता है। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर आपको ये मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और कमेंट्स करके मुझे बताइएगा कि आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी। अब हम इसमें ½ टी स्पून पिसा सूखा धनिया डालते हैं। इसी में हम तकरीबन ½ टी स्पून साबुत जीरा डालते हैं। मैं तो अंदाज़े से डाल लेती हूँ। हम इसमें अपना चिकन डालते हैं जिसको धो के अच्छी तरह मैंने निचोड़ लेंगे। अच्छी तरह करते हैं कि हमें 4 से 5 मिनट के लिए हम इसको अच्छी तरह भूनेंगे। फिर हम इसमें पानी शामिल करेंगे और इससे पहले हम इसमें आधी प्याली दही डालेंगे। मेरी जो रेसिपी है वो बहुत सिंपल होती है, बहुत इजी होती है, आप ज़रूर ट्राई किया करें। अब हम इसमें शामिल करके अपनी आधी प्याली दही, मैंने ये सालन का ही तेल निकाल के थोड़ा सा इसको मिक्स कर लिया ताकि इसकी खुशकियाँ ना बने। इसको करके अच्छी तरह ये दही ने हमारा काफ़ी पानी छोड़ दिया। अब इसको हम
3 से 4 मिनट के लिए भूनते हैं। तेल ऊपर आ जाएगा तो हम इसमें पानी शामिल कर लेंगे। ये चिकन हमारा अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी अच्छा सा तेल ऊपर आ गया। अब मैं इसमें तकरीबन 1 गिलास पानी शामिल करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं इसमें तकरीबन मैंने 1.5 गिलास पानी शामिल किए। आप लोग जो शोरबा अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं, मुझे इतना ही अच्छा लगता है। तो अब हम इसको तकरीबन 15 मिनट के लिए मैं इसको ढक के रख दूँगी, पकने दूँगी ताकि ये अच्छी तरीके से पक जाए। उसके चिकन चेक करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह चिकन हमारा जितना हमें शोरबा चाहिए उतना तकरीबन हो गया। तो हम इसमें डालते हैं थोड़ी सी कटी हरा धनिया, इसको करते हैं अच्छी तरह मिक्स और इसको अब हम ढाँप के 1 से 1.5 मिनट के लिए छोड़ देते हैं। फिर मैं आपको डिश आउट करके दिखाती हूँ। सालन हमारा हो गया रेडी, हम करते हैं इसको डिश आउट। ये देखें, ये हमारी फाइनल लुक है। बहुत मज़ेदार बना है, आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगे तो इसको लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। देखने का बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।